हर हर महादेव। मैं आपका तेज बल यादव, आपका भाई, आपका बेटा, आपकी आवाज़, आपकी पहचान। भाई, अगर आपके भी गांव में कोई ऐसे लीडर की ज़रूरत है जो आपके लिए और आपके नागरिकों के लिए एक बढ़िया काम करना चाहता है, और आप भी चाहते हैं कि हमारे बेटा बेटी और हमारे जो युवा हैं वो बहुत आगे बढ़े, तो भाई गांव में आप एक ऐसे लीडर का चुनाव करिए, एक ऐसे मुखिया या एक ऐसे पार्षद का चुनाव करिए मेरे भाई, जो आपके गांव को हमेशा विकास की राह पर लेके जा सके। आप सोच सकते हैं कि बिहार का एक ऐसा गांव जो समस्तीपुर जिले के एक ऐसा गांव है जहां के मुखिया ने आज कम से कम एक ऐसे गांव का निर्माण किया है जिसके पास सब कुछ है भाई। लाइब्रेरी है, नहाने का तालाब है, छठ करने का घाट है, उसके अलावा अन्य चीज जो गांव में आपको होनी चाहिए वो सब कुछ है। तो भाई आप क्यों डर रहे हैं? आप भी एक ऐसे संस्था या अपने मुखिया का चुनाव करिए जो एक ऐसा संस्था खोले जबकि आपके गांव में लाइब्रेरी वगैरह सब कुछ होना चाहिए। कुछ चंद्र पैसों के लिए, कुछ चंद्र शराब और नशे के लिए आप अपने युवा और अपने बेटा बेटी का दाव ना लगाइए।